were doing pressure. So basic formula we have done, pressure is force upon area. Right? What is the unit of pressure? Pascal is equal to Newton per meter square. Pascal is equal to Newton per meter square. Pascal is named after the scientist. So Blaise Pascal ne invent kiya tha ye concept. So the unit of pressure is named after him. Right? So uske baad aage hum hydrostatic pressure. Pressure in liquids or fluids. Hydrostatic pressure. What is a fluid? Anything that can flow. Anything that can flow is called a fluid. Okay? Anything that can flow is called a fluid. Liquids and gases together, they are called fluids. Now, free surface of a liquid. Suppose we have liquid at rest in a container. Okay, suppose we have liquid at rest in a container. Suppose we have any force act on that because of any reason. Suppose any force acting within the liquid acts with an angle theta. Let us resolve this force into two components. F for theta and F for theta. Since we have assumed that the liquid is not flowing, so this horizontal component must be same. If you have a liquid flowing, if it is horizontal direction, then that means no force is acting on it. If it is a horizontal component, then it will flow around. So that means that the theta component is zero. Force of magnitude is zero. That means cos theta is zero. That means theta is 90. So what is the force acting on the liquid? ये नियम की assignment है. Put theta zero in 90 here. What is sin 90? 1. So the force acting on a free surface liquid at rest that is perpendicular to the surface. Remember, later on we will be using this. कि अगर एक liquid हमारा rest पे पड़ा होता है, तो उसके ऊपर जो भी resultant force करता है because of other molecules, because of air, because of that material जिसमें stored था वो है, कोई भी reason से कोई भी force act कर रहा है उसके ऊपर, it must be perpendicular to the surface. The resultant force acting on a liquid at rest must be perpendicular to its surface. Take result. अब हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर के लिए बहुत सारे यूनिट यूज किए जाते हैं. सॉलिड प्रेशर जो भी हमने सॉलिड में डिस्कस किया था यस्टरडे उसमें तो पास्कल के रीजन को मीटर्स पर ही लेते हैं, but fluids के केस में अब fluids के केस में और भी कई यूनिट यूज होते हैं. एक तो ये हो गया पास्कल, ठीक है, ये हो गया वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर. व्हाट इज द एटमॉस्फेरिक प्रेशर, हाउ डू वी फाइंड द सिंस एयर इज वेट, सो द एयर इज एग्जर्टिंग प्रेशर ऑन. So pressure exerted by air on us, that is called atmospheric pressure. And value of one atmospheric pressure is 1.01325 into 10^5 Pascal. You can see that every unit is to be converted into Pascal, standard unit. So वो values आपको पता होंगी, but approximately 10^5. ये आपको lower class में भी पता है, ठीक है? अभी आपने एग्जैक्ट वैल्यू बताइए आपको, हम इसको कैलकुलेट भी करेंगे, ठीक है? सो दिस इज वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर. आफ्टर दैट वी हैव वन बार. बार इज इक्वल टू एटमॉस्फेरिक प्रेशर.
वन बार एंड एटमोस्फेरिक प्रेशर दोनों की एक ही वैल्यू है. वन बार इज 760 टॉर. वन बार इज 760 टॉर. टॉर इज अनदर यूनिट एंड वन टॉर इज 133 पास्कल. प्रेशर इज ऑल्सो एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ हाइट ऑफ मर्करी कॉलम. डू यू नो द डिवाइस दैट वी यूज टू मेजर प्रेशर? बैरोमीटर. बैरोमीटर इज अ डिवाइस दैट इज यूज टू मेजर प्रेशर. लैब में जैसे आप एंटर करते हो वॉल पे बैरोमीटर लगा हुआ है. वो 14th बैरोमीटर है. 14th बैरोमीटर है. चलो अभी तो आप नेम करो कि द डिवाइस दैट इज यूज टू मेजर एटमोस्फेरिक प्रेशर दैट इज बैरोमीटर. एंड जो हाइट ऑफ मर्करी कॉलम होती है बैरोमीटर में वो भी यूनिट है प्रेशर का. फॉर एग्जाम्पल वन एटमोस्फेरिक प्रेशर कैन ऑल्सो बी रिटन एज 76 सेंटीमीटर ऑफ मर्करी कॉलम. 76 सेंटीमीटर ऑफ मर्करी कॉलम. तो ये हाइट ऑफ मर्करी कॉलम ये भी एक यूनिट है प्रेशर का. ठीक है. सो वन एटमोस्फेरिक प्रेशर इज 76 सेंटीमीटर ऑफ मर्करी कॉलम. तो ये डिफरेंट यूनिट्स हैं. आप इनको जिसमें भी पूछा हो कन्वर्ट कर सकते. वन टॉर को हम ऐसे भी बोल सकते हैं 1 mm ऑफ मर्करी कॉलम. ठीक है. सो दिस इज अबाउट द यूनिट्स. अब आपने लोअर क्लासेस में बैलून विद होल्स वाली एक्टिविटी का सुना हुआ है. बताओ क्या थी. When a balloon with holes is filled with water and squeezed, then water comes out of all the holes with equal pressure from all the sides. So name the law associated with this. Pascal's law. वो law कौन सा था? Pascal's law. जिसके लिए ये वाली activity शायद आपने कभी की होगी. करके देखिए कभी. हाँ. वो होली वाले दिन आपने देखी होगी करके. चलो अब आप ऐसे करना, आज घर जाके इसकी एक वीडियो बना के भेजना छोटी सी फिजिक्स ग्रुप. मैंने आगे भी एक दिन कहा था शायद किसी को, रोटेटिंग चेयर वाला कहा था किसी को. बताओ. हाँ बकेट वाला. एक काम से सुन के इधर से निकाल देते हैं. उसका बताया ही नहीं किसी ने मुझे. वो बकेट वाला आपको कहा था कि मेरे को एक मिनट की वीडियो बना के भेजना कि पानी नहीं गिरेगा उसमें से. किसी ने नहीं करके देखा. फिर मैं असाइन कर दिया करूंगी किसकी ड्यूटी. ऐसे कर दूं फिर. ठीक है. एक एक बार सबकी टर्न आएगी. ऐसे कर लेती हूँ. सबको एक एक मैंने दिया करनी है एक्टिविटी. जो इसमें कितना टाइम लगेगा, 1 मिनट की एक वीडियो बना के, हाफ मिनट की वीडियो बना के भेजना जिसमें वो क्लियर हो बस. ठीक है. चलिए अब ये किससे स्टार्ट करें. कर लेंगे असेसमेंट का पार्ट कर लेंगे इसको. If you say that's a good suggestion, हम इसका प्रैक्टिकल में रख लेते हैं. प्रैक्टिकल में रख लेंगे हम इसको इंटरनल का. जैसे पिछली बारी चार्ट था ना, पिछली बारी चार्ट था. अब अगली बार जो फाइनल टर्म है उसमें ये वाली असेसमेंट रख लेंगे. बस यही कैसे हो सकता. 15 नंबर का ये हो सकता है. तो परफॉर्म नहीं करोगे. वो तो करना ही है. मतलब कि जैसे चार्ट था वैसे अब ये रख लेंगे. राइट. चलो अब कौन हैंड रेस करो. कौन करेगा पहले, इनिशिएटिव लेगा. पहले तो वही बकेट वाला कौन बना के भेजिए. जिसको कंफर्टेबल लगता है वो हैंड रेस करे. ऐसे नोट करते जाते हैं. समृद्धि आप नोट करते जाओ जिसका नाम है और जिसने क्या करना है. चलो मयंक का नेम लिख लो. बकेट वाला आपने बकेट पूरी ब्रिम तक फिल करके उसको इस तरह से रोटेट करना है कि ऊपर पानी ना गिरे. उसकी वीडियो बना के फिजिक्स ग्रुप में डाल दो बस. ठीक है. अब सेकंड एक्टिविटी है रोटेटिंग चेयर वाली.
रोटेटिंग चेयर वाला हमने लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम के एग्जांपल किए, उसमें ये तो आपको बताना चाहिए, चलो बताओ क्या करना चाहिए। रोटेटिंग चेयर वाला क्या है लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम का एग्जांपल, चलो बताओ। मैं रोटेटिंग चेयर कह तो रही है, किसके घर में? अरे यहां बना लेना, कंप्यूटर लैब में बना लेना, डू इट इन कंप्यूटर लैब, वहां पे है ना, सर से परमिशन लेके वहां पे छुट्टी के टाइम चले जाना, 2 मिनट लगेंगे। आपने क्या करना नहीं पता लगा अभी तक? हाँ ये देखो जतिन को पता लग गया। हाँ जतिन, जतिन यस बताइए क्या होगा इसमें। उदयवीर आ गया 40 रोल। हाँ जतिन, नहीं पता चला, आपने हैंड रेस किया ना, वो आपने जब पूछा था कि रोटेटिंग चेयर का, तो हैंड रेस किया था। ओके, हाँ जी, उसमें क्या करना है कि आपने रोटेटिंग चेयर पे बैठ के पहले हैंड ऐसे करने, पहले रोटेट कर देनी है चेयर, आप रोटेट हो रहे हो, आपने हैंड ऐसे कर देने, स्पीड कम होनी चाहिए, फिर हैंड ऐसे कर लेने, तो स्पीड आपकी बढ़ जाएगी रोटेशन की, बस ये चीज होगा। क्यों नहीं होगा, यू कैन इमेजिन, तो वो बस करके दिखाना है, ठीक है। और अगर ज्यादा ही इसको अच्छी तरह से करना है, हाथ में 2 डंबल पकड़ लेना, घर में 2 डंबल्स पकड़ के रोटेटिंग टर्न टेबल, बुक्स होंगे ही डंबल्स घर पे किसी के। हाँ जी जतिन, यस चलो, हाँ एक और है, वो जो बच्चों की चेयर नहीं होती, वो टॉय होता है सेंटर ऑफ ग्रेविटी वाला प्लास्टिक का टॉय, जिसको आप हिट करते हो वहीं वापस आ जाता है, एक वो टॉय होता है, वो बियर पांडा कुछ बना होता है, आप उसको हिट करते हो नीचे गिर के फिर वापस ऊपर आ जाता है, नीचे हैवी किया होता है उसको, वो उसकी कौन बनाएगा वीडियो? जिसके घर में कोई बच्चा हो छोटा, वो कर सकते हैं ना, जिसके पास ये टॉय हो। इवन चेयर्स भी मिलती हैं वैसे की, चलिए तो ये पास्कल्स लॉ की इलस्ट्रेशन है, लिखिए पास्कल्स लॉ की स्टेटमेंट क्या होता है कि सपोज यू टेक अ कंटेनर विद डिफरेंट क्रॉस सेक्शंस ओपनिंग्स, 3 ओपनिंग्स हमने दे दी डिफरेंट क्रॉस सेक्शंस की, एक कंटेनर ले, ये भी बना सकते हो आप, वी टेक अ राउंड कंटेनर फिल्ड विद वॉटर एंड विद 3 ओपनिंग्स ऑफ डिफरेंट साइजेस, ठीक है। ये वाला सपोज हमारा स्टैंडर्ड एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है ए, यहाँ पे हमने एक पिस्टन लगा दिया, वो जो सिरिंज होता है ना, वो पिस्टन फिट कर दिया इधर, और ये उससे हाफ है, दिस इज ए बाय 2, ये उससे डबल है सपोज 2a, तीनों ओपनिंग्स पे हमने पिस्टन लगा दिए, एक प्लास्टिक का चाहे आप कंटेनर ले लो, 3 ओपनिंग्स पे आपने 3 डिफरेंट सिरिंजेस होते हैं ना पिस्टन, वो लगा दिए। हाँ इलस्ट्रेशन है, उसी से हम लॉ पे आएंगे ना, तो अब क्या है कि यहाँ पे हम इस पिस्टन को इनवर्ड फोर्स अप्लाई करते हैं, इस पिस्टन को अंदर की तरफ हम पुश करेंगे, व्हाट विल हैपन, ये दोनों पिस्टन बाहर आ जाएंगे, व्हाट विल यू ऑब्जर्व कि दीज 2 पिस्टन्स विल कम आउट, ये आप करके देख सकते हो कि एक पिस्टन को इनवर्ड प्रेस करोगे दोनों बाहर आ जाएंगे, होगा ऐसे कि नहीं होगा? ठीक है, तो वी आर टू कैलकुलेट द फोर्सेस विद विच दे कम आउट, व्हाई दिस इज हैपनिंग, बिकॉज इक्वल प्रेशर इज ट्रांसमिटेड इन ऑल द डायरेक्शन व्हेन द प्रेशर इज अप्लाइड ऑन एनी पार्ट ऑफ एनक्लोज लिक्विड, व्हाट इज दिस लॉ कॉल्ड, पास्कल्स लॉ, ठीक है। तो अब समझ गए पास्कल्स लॉ क्या होते हैं, When pressure is applied to any part, हमने किसी एक पार्ट में प्रेशर लगाया
एंड लिक्विड शुड बी एनक्लोज्ड, ओपन नहीं होना चाहिए, लिक्विड बंद होना चाहिए कंटेनर में, ठीक है, तब भी एप्लीकेबल है। जैसे वो बेलून विद होल्स, वो भी स्क्वीज करते हैं, वो भी क्लोज्ड है, लिक्विड एनक्लोज्ड है उसके अंदर, ठीक है, तो वहां भी पास्कल्स लॉ लग रहा है। सो व्हेन प्रेशर इज अप्लाइड टू एनी पार्ट ऑफ एन एनक्लोज्ड लिक्विड, इट इज ट्रांसमिटेड इक्वली, लिखो, व्हेन प्रेशर इज अप्लाइड टू एनी पार्ट ऑफ एन एनक्लोज्ड लिक्विड, एनी पार्ट ऑफ एन एनक्लोज्ड लिक्विड, इट इज ट्रांसमिटेड, इट इज ट्रांसमिटेड इक्वली एंड अनडिमिनिश्ड टू ऑल द डायरेक्शंस, इट इज ट्रांसमिटेड इक्वली एंड अनडिमिनिश्ड टू ऑल द डायरेक्शंस, सभी डायरेक्शन में ये दोनों जगह पे भी सेम प्रेशर ट्रेवल कर गया, जिसकी वजह से ये पिस्टन आउटवर्ड मूव कर गया। सो वी विल से एट दीज थ्री पॉइंट्स, P1 इज इक्वल टू P2 इज इक्वल टू P3। So according to Pascal's law, at all these three places pressure will be same. Same pressure will be transmitted, right? अब suppose कर लो ये standard force हमारा था F1 जो है वो F था, ये A area of cross section था, we are to find forces with which these two pistons come out. We are to find F2 and F3. ये इनके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है ना, ओपनिंग्स का कितना डायामीटर है वो है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, हाँ डिपेंडेंट अपॉन डायामीटर, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है तीनों का, एक ये स्टैंडर्ड है, ये हमने उससे हाफ ले लिया, ये उससे डबल ले लिया। तो चलिए निकालते हैं F2 एंड F3, राइट। सो P1 आपका क्या है, F ओवर A, वट इज योर P2, F2 ओवर 2A, ये है ना ये वाला, और P3 is F3 over A by 2. पहले हम इन दोनों को इक्वेट करते हैं, ठीक है, फिर फर्स्ट और थर्ड को इक्वेट करेंगे। तो टेल मी व्हाट विल बी फोर्स, F2 कितना हो गया, A कैंसल आउट हो गया, F2 विल बी 2F, तो इसका मतलब डबल फोर्स से ये वाला पिस्टन बाहर आएगा, हमने जितना फोर्स लगाया स्मॉल था, it will, this piston will come out with double the impact, double the force. Ab in the first or third ka equate karte, F by A is F by 3 over A by 2. So F3 is F by 2. So jiska half area of cross section tha, wahan force bhi weak force se bahar aaye, wo utne hi kam force se bahar aaye, ठीक है। तो जितना एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज्यादा होगा उतना ही फोर्स हमें ज्यादा रिक्वायर्ड होगा या ज्यादा मिलेगा, दिस इज द थिंग। तो आपने हाइड्रोलिक जो वॉशिंग सिस्टम देखा होगा सर्विस स्टेशन पे, जब आप कार व्हीकल्स जो है सर्विस स्टेशन पे देखते हो वॉशिंग के लिए, वो क्या करते हैं, वो उसको रेज करते हैं, तो वहां एक लीवर सा लगा होता है जिसपे वो थोड़ा सा फोर्स लगाते हैं, प्रेस करके कार लिफ्ट हो जाती है, इतनी हैवी कार जो अदरवाइज वो लिफ्ट नहीं कर सकते, तो वो बस उसको स्मॉल फोर्स लगाते हैं और लार्ज व्हीकल लिफ्ट अप हो जाता है। तो दे आर यूजिंग दिस पास्कल्स लॉ देयर, ठीक है, दैट सिस्टम इज कॉल्ड हाइड्रोलिक लिफ्ट। तो नाइन्थ में आपने ये तीन डिवाइसेस को क्रैम किया हुआ था, फटाफट बोल देते थे आप, नेम थ्री डिवाइसेज वर्किंग ऑन पास्कल्स प्रिंसिपल, हाइड्रोलिक लिफ्ट, हाइड्रोलिक ब्रेक, हाइड्रोलिक प्रेस, है ना, याद थे ना आपको, तो वो सब पास्कल्स लॉ के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। चलिए तो हम स्टार्ट करें, ये पास्कल्स लॉ क्लियर है, ये उसकी इलस्ट्रेशन होगी। तो फर्स्ट एग्जांपल लिखो, हाइड्रोलिक लिफ्ट, हाँ जी, नेक्स्ट एक्टिविटी ये वाली मैं दे सकती हूँ आपको, हाइड्रोलिक हैंड, आई थिंक आप जब नाइन्थ में थे तो मैंने दिया था होमवर्क, हॉलीडेज होमवर्क, नहीं मैं ही थी, मैंने ही शायद आपका सेक्शन मेरे पास ही था, चलो जहां भी था होमवर्क तो सेम ही गया था ना, हाइड्रोलिक हैंड बनाया था किसी ने, मुझे लगता है किसने बनाया था, पढ़ा किसी के पास,
वो कहाँ है आपका? अच्छा बनाया नहीं। हाँ मतलब था तो सही ना, है ना, ये तो प्रूव हो गया, मुझे याद है लॉकडाउन में ही था। चलो हाँ फिर टेंथ में मिला होगा आपको, मतलब फर्स्ट टर्म में दिया था। हाँ हाँ आई नो। चलिए पास्कल्स लॉ की स्टेटमेंट निकली, अब लिखिए डिवाइस वर्किंग ऑन दिस हाइड्रोलिक लिफ्ट। हाइड्रोलिक लिफ्ट बेसिकली कंसिस्ट ऑफ टू कोएक्सियल ट्यूब्स विद वेरिंग एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। वही एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हमें डिफरेंट रखना पड़ता है, और कोई भी लिक्विड यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपकी जो व्हीकल सिस्टम है उनके सबके अंदर यही यूज होता है, हाइड्रोलिक बेड है उसमें भी यही सिस्टम यूज होता है, ठीक है, हाइड्रोलिक ब्रेक्स है उसमें ऑयल यूज होता है, ब्रेकिंग ऑयल यूज होता है, लाइक दैट। तो ये सर्विस स्टेशन पे जैसे फिट करना है, तो इधर क्रॉस सेक्शन कम रखा जाता है। सपोज दिस इज स्मॉल है, तो स्मॉल फोर्स इज अप्लाइड हियर, दैट इज इनफ। तो सेम प्रेशर इज ट्रांसमिटेड टू दिस पार्ट आल्सो। अब यहां पे जो व्हीकल रखा हुआ है आपने, वो लिफ्ट अप हो जाएगा, ठीक है, उस लार्ज फोर्स से, बिकॉज एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन इज लार्ज हियर, तो लार्ज फोर्स जनरेट होगा क्योंकि सेम प्रेशर ट्रांसमिट हो रहा है अकॉर्डिंग टू पास्कल्स लॉ। तो उससे वो व्हीकल इजिली लिफ्ट हो जाता है, आपको उतना अप्लाई नहीं करना फोर्स पड़ा जितना प्रोड्यूस हो गया बिकॉज ऑफ पास्कल्स लॉ, बस वो एरियाज को डिफरेंट रखते हैं, उससे ये हो जाता है, ठीक है। सो प्रेशर एट स्मॉल ओपनिंग इज प्रेशर एट लार्ज ओपनिंग अकॉर्डिंग टू पास्कल्स लॉ। स्मॉल एफ ओवर ए इज कैपिटल एफ ओवर कैपिटल ए, सो दिस थिंग विल बी हेल्पफुल। तो इससे हम निकाल सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमने इतना फोर्स निकाला था कितना प्रोड्यूस होगा दूसरे एंड पे, दैट विल बी इनफ टू लिफ्ट दैट हैवी व्हीकल। इसी तरह से डेंटिस्ट यूज करते हैं यही सिस्टम टू रेज द डेंटल चेयर्स। तो आप उसमें बैठे होते हो, अपने इक्विवेलेंट पर्सन को वो डेंटिस्ट कैसे लिफ्ट कर सकता है, वो यही सिस्टम यूज करते हैं उसमें। तो चेयर भी इतनी हैवी होती है, उसके ऊपर कोई बैठा हुआ है वो उसको कैसे इतनी इजीली लिफ्ट कर देते हैं, पैर से ही ऐसे करते हैं और वो लिफ्ट हो जाता है, होता है ना ऐसे, क्योंकि वो यही सिस्टम यूज करते हैं कि जिस साइड पे फोर्स अप्लाई करते हैं वहां एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम रखा जाता है, जहां लोड आपको मतलब फोर्स नीडेड है जो, वहां पे ज्यादा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन रखा जाता है। कौन सा कैसे? वो तो आप उसको वैक्यूम प्रेशर डिफरेंस क्रिएट करके वाटर को लिफ्ट करते हो ना थ्रू हाइट, वहां पे कहां एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन डिफरेंट होगा, वो तो यूनिफॉर्म बोर होता है, वो तो वहां से पानी को ऊपर एक्सट्रैक्ट किया जाता है उसको, वो इस तरह से आप बार बार ऐसे करके क्या करते हो कि प्रेशर डिफरेंस क्रिएट करते हो, उससे वाटर लिफ्ट होता है, वो तो वो डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, ये नहीं है। वो हाइड्रोलिक बेड्स में यूज होता है, डेंटल चेयर्स में यूज होता है, सर्विस स्टेशंस पे यूज होता है हाइड्रोलिक लिफ्ट का कॉन्सेप्ट, ठीक है। देखो हाइड्रोलिक प्रेस जो है उसमें क्या करेंगे, सेम प्रिंसिपल है, बस यहां पे एक रिजिड सीलिंग अटैच कर देते हैं, यहां पे एक रिजिड सीलिंग अटैच कर देते हैं, जब वो व्हीकल रेज होगा इतने फोर्स के साथ वो क्रश हो जाएगा, बस ये हाइड्रोलिक प्रेस है। तो स्क्रैप वगैरह के लिए यूज होता है, तो जो स्क्रैप है जो व्हीकल्स टूटे फूटे काम के नहीं है उनको क्रश करने के लिए ये सिस्टम यूज है, तो दिस इज हाइड्रोलिक प्रेस। बना लो डायग्राम बना लो, बस बाकी सारा कुछ सेम है। इसमें यहाँ पे लोड लिफ्ट हो गया, ये व्हीकल जो है ये डिक्लेयर कर दिया उन्होंने कि ये यूजफुल नहीं है, तो उसको क्रश करने के लिए स्क्रैप में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं वो एक रिजिड सीलिंग ऊपर लगा देते हैं। तो ये जब इतने फोर्स से सीलिंग के साथ स्ट्राइक करता है तो क्रश हो जाता है, तो बस दिस इज कॉल्ड हाइड्रोलिक प्रेस। उसको हैमर से बीट नहीं करते हैं, वो इस तरह से करते हैं, वो क्रश हो जाता है,
उसकी शीट बन जाती है। दिस इज अ रिजिड सीलिंग। ठीक है, थर्ड है हाइड्रोलिक ब्रेक्स। ये हाइड्रोलिक लिफ्ट ब्रेक, ये भी आप बना सकते हो। What you have to do, एक आपने छोटा सिरिंज लेना है, इंजेक्शन वो होता है ना छोटा सिरिंज, एक आपने बड़ा लेना है, वो हर साइज के मिलते हैं, छोटा सा भी मिलता है बड़ा भी मिलता है। आपने शायद लोअर क्लासेस में लंदन ब्रिज का मॉडल बनाया हो कभी, तो उसमें यही करते हैं, जो हाथ में आपके है वो छोटा वाला रखते हैं, जो ब्रिज के नीचे लगाते हैं बड़ा वाला सिरिंज यूज करते हैं। तो जब हम उसके अंदर वाटर फिल करके उसको ऑपरेट करते हैं तो वो ओपन हो जाता है इस तरह से। ठीक है, तो वो भी कोई बनाना चाहे तो बता दो, वो भी चल सकता है। हाइड्रोलिक हैंड हो सकता है, उसमें आपने फाइव लगा देने, एक कार्डबोर्ड का हैंड बनाना है, उस पे आपने स्ट्रॉज के साथ यहाँ पे फाइव छोटे छोटे सिरिंज अटैच कर देने वाटर फिल करके। ठीक है, तो आपने जिसको भी प्रेस करना है वो फिंगर मूव करेगी, वो वाली फिंगर मूव करेगी, ऐसे होगा। इसमें क्या करना है आपने, यही कोएक्सियल होना चाहिए आपका सिस्टम, उसमें वाटर फिल करना है, यहाँ पे आप प्रेस करोगे इसको, यहाँ से लिफ्ट हो जाए। हाँ, वाटर ले सकते हो, नहीं गैस नहीं, वो लिक्विड लेते हैं, लिक्विड जैसे आपकी कार्स वगैरह है ना व्हीकल्स, उसमें ऑयल यूज करते हैं, ब्रेकिंग ऑयल होता है, ये वाली चीजों में तो वाटर ही यूज होता है। ठीक है, इज दैट क्लियर। तो अब हम हाइड्रोलिक ब्रेक्स डिस्कस करेंगे, वही जो आपके कार्स में व्हीकल्स में सिस्टम यूज होता है टू अप्लाई द ब्रेक्स। ठीक है,